अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण शेख और वेलकम करती हूँ आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं बनाने जा रही हूँ दाल चावल कॉम्बो विद पोटैटो स्टिक्स, जो कि बड़ी आसान और मज़ेदार किस्म की रेसिपी है। उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। इसके लिए आपको मेरी वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। काफ़ी शॉर्टकट मेथड से जो है ये बहुत जल्दी बन जाती है, कम टाइम में। जब भी घर का कोई ज़्यादा काम करना हो या कपड़े धोने हो, कहीं जाना हो, तब आप ये बना सकते हैं। बड़ी इजीली जल्दी से बन जाने वाली रेसिपी है। चलिए तो रेसिपी जो है वो स्टार्ट करते हैं मेरे स्टाइल में। मैंने मूंग मसूर की दाल ली है पैकेट वाली। आधा कप जो है वो मैंने ऑरेंज दाल ली है और आधे से ज़्यादा कप जो है वो मैंने पीली दाल ली है। और कपड़े पे फैला के इस तरह से अच्छे से साफ़ कर लूँगी। मैंने पैकेट वाली दाल इस्तेमाल की है। और दाल ज़्यादा मज़ेदार बनाने के लिए ये ट्रिक है कि आपने इसको साफ़ करना है, धोना नहीं है। अब उस बर्तन में जिसमें मुझे इसे पकाना है, मैंने 6 गिलास के करीब जो है वो पानी डाला है। और जो है मिर्च डाल दूँगी 1 खाने के चम्मच और साथ में हल्दी थोड़ी सी। और इसमें जो है वो थोड़ा सा बस ऑयल ऐड करना है, 2 खाने के चम्मच के करीब। ऑयल ऐड करने से ये होगा कि मिर्चें जो हैं वो हमारे गले में नहीं लगेंगी। जब पकते हुए अक्सर ऐसा होता है कि पानी में जोश आता है तो फिर मिर्चें जो होती हैं वो गले में लगती हैं। पानी को जो है वो जोश आ गया। अब मैं इसमें दाल को जो है सांस रोक कर डालूँगी। ये एक ट्रिक है मज़ेदार किस्म की दाल बनाने की। सांस को रोका और दाल को मैंने डाल दिया। दाल को कपड़े से साफ़ किया, इसको धोया नहीं है मैंने। जैसे ही दाल में जोश आएगा मैं इसे मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख दूँगी। दाल में जो है वो जोश आना शुरू हो गए हैं तो हम इसको हाफ़ ढक्कन देकर ढाँप देंगे। ये मैंने हाफ़ दे दिया और इसको आधा ढाँपना है, पूरा कवर नहीं करना। अब आप इसको पकने दे सकते हैं और आराम से अपना जो भी काम है वो कर लें। 15 मिनट के बाद जो है वो दाल का पानी सारा जो है वो तकरीबन खुश्क हो गया और दाल भी अच्छे से पक गई है। बाकी के स्पाइसेस डाल दूँगी। इसमें 1 खाने के चम्मच जो है वो मैंने दड़ा मिर्चें डाली हैं और नमक डाल दूँगी। थोड़ी सी जो है वो काली मिर्च डाल दूँगी, हाफ़ टी स्पून के करीब। और इसमें कलवंजी डाल दूँगी। दाल हमारी तैयार हो गई है। अब इसके बघार के लिए जो है वो पैन में ऑयल गरम करूँगी मैं। 1/4 कप जो है वो मैंने इसमें तेल डाला है। उसको तेल को गरम करके तो छोटे साइज़ की जो प्याज है उसको मैंने बारीक बारीक काटा हुआ है, ये डाल दूँगी। आप चाहे तो लहसुन या स्प्रिंग अनियन का भी लगा सकते हैं। और 1 खाने का चम्मच जो है वो ज़ीरा डाल दूँगी। और इन दोनों को जो है वो अच्छे से लाइट ब्राउन कलर करके तो बघार लगा दूँगी। जी तो मज़ेदार किस्म की जो है झटपट दाल तैयार है। अब मैं चावल बनाऊंगी। मैंने 2 कप चावल जो है पहले से भी भिगो के रखे हुए थे। अब उनके लिए 4 कप पानी डालूंगी और उसमें 4 से 5 खाने के चम्मच तेल डाल दूंगी, नमक डाल दूंगी और कलवंजी। पानी में जोश आते ही मैंने चावल डाल दिए। अब जैसे ही पानी ड्राई हो जाएगा तो मैं इनको दम पे रख दूंगी। 5 मिनट के दम पर रख दिया है मैंने चावलों को। और ये देखिए 5 मिनट के बाद हमारे चावल जो हैं वो तैयार है। पोटैटो स्टिक की बारी है। पोटैटो स्टिक के लिए मैंने 3 बारबेक्यू स्टिक ली हैं और साथ में 3 आलू। और इनको इसकी लास्ट पे बिल्कुल इसकी नोक जो है स्टिक की वो मैं डालूँगी। और डालकर जैसे पेंसिल को शॉर्प करते हैं सेम वैसे ही घुमाती जाऊँगी पेंसिल की तरह। और शॉर्प को जैसे ज़ोर से पकड़ते हैं वैसे आलू को पकड़ूँगी और स्टिक को घुमाती जाऊंगी और इसमें डाल दूंगी। इस तरह से ये हो जाएगा। और मैंने तीनों आलूओं को जो है वो स्टिक में डाल दिया है। अब हम इनकी कटिंग करेंगे। कटिंग के लिए टॉप से स्टार्ट करेंगे, नाइफ़ को रख के आलू को घुमाते जाएंगे और इस तरह राउंड राउंड घुमाकर तो इसकी कटिंग करते जाएंगे और ब्रीक ब्रीक काटेंगे। इस तरह से जो है वो आलू की कटिंग मैंने कर दी है।
और अब मैं इन स्टिक्स को जो है फ्राई करूँगी। प्री हीटेड ऑयल में जो है वो ये स्टिक्स डालेंगे और इनको अच्छे से फ्राई करेंगे। स्टिक्स हमारी फ्राई हो गई हैं और इनके ऊपर जो है वो मैं चाट मसाला स्प्रिंकल कर दूंगी अच्छे से। जी तो मज़ेदार किस्म के दाल चावल कॉम्बो विद पोटैटो स्टिक रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इससे मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फ्री में देखने को मिलेगी। वीडियो अच्छी लगी है तो थम्स अप दें। अल्लाह हाफ़िज़।